कलाम मोईन दिल की जलन गर चाहे कुछ लिखना कलम से मेरी दिल की आग का धुआ ही निकलता है ख्वाजा मोईन दिन चिष्टी का मूल कलाम फार्सी भाशा में है यह कलाम 122 गजलों के रूप में है आपके कलाम में दो तरहां की गजलों की जलक मिलती है एक ऐसी जिसमें शुरू से आखिर तक एक ही भाव चलता है उसे गजले मुसलसल कहते हैं दूसरी ऐसी गजलें जिनमें हर शेर या हर दो तीन शेरों के बाद भाव बदल जाता है कुछ एक गजलों को छोड़ कर अन्ने सभी गजलों का हिंदी अनुवाद इस उस्तक में शामिल किया गया है कृपया ध्यान दें हजरत ख्वाजा मुईनुदीन चिष्टी के कलाम में से गजल संख्या 21, 24, 26, 27, 33, 46, 69, 82, 109, 110 एवं 111 का हिंदी अनुवाद उपलब्द ना होने के कारण इस ओडियो पुस्तक में उनको शामिल नहीं किया जा सका इस असुविधा के लिए हम शमा प्रार्थी है गजल एक इस गजल में ख्वाजा साहिब ने फर्माया है कि खुदा के नाम और खुदा में कोई फर्क नहीं अगर तेरे ध्यान में हर दम खुदा का नाम है तो यकीन कर कि तू हमेशा उसके साथ है इसी नाम के सहारे तू रुहानी बुलंदी पर पहुँच सकता है इसमें अल्ला के जमाल ने मेरे जानों दिल को छीन लिया नाम खुदा की शीरी ने प्यासे लबों को सहराब किया विसाले खुदा गर तू चाहे कर जिक्र उसका हर दम विसाले हक होगा गर हो विसाले नाम खुदा खुदा का नाम खुदा से जुदा नहीं जरा भी खुदा के नामों के नूर में नामे इलाही का कमाल देख यकीं कर कि दिन रात हक के साथ है तू गर हम नशी है तेरे ख्याल में नाम उसका तेरे ही लायक है उडान उंचे मंडलों से परे उड़े जो तू नामे खुदा के परों के साथ नाम उसका जो सुनू गरसों जान हो मेरी निसार उस पे है ऐसा शोहरत भरा नाम उसका खुदा के नाम से मोईन कैसे मायूस है खुदा के नाम से मायूसी ही तो है मलाल उसका गजल दो बंदा खुदा से शिक्वा करता है कि ए खुदा मैं तुझे हर दिशा हर कोने में ढूंड रहा हूँ मैं कब तक तेरी तलाश करूँ खुदा जवाब देता है कि मैं तो हमेशा तेरे साथ हूँ तेरी हस्ती ही हमारे बीच का पर्दा है तू अपनी हस्ती को फना करके अपने दिल में ढूंड, वहीं तुझे दिदार होगा ढूंडता हूँ मैं तुझे और तू है मुझसे दूर दूर देखता हूँ जब तुझे, तू चेहरे को लेता है छुपा हर दिशा हर कोने में ढूंड रहा हूँ तुझको रखेगा कब तक मुझे अपनी जुस्तजू में यह बता तू जहां भी हो, मैं तेरे साथ हूँ ओ बेखबर मैं फिर भी तेरे साथ हूँ, गर तू मेरे साथ नहीं बादल तू है, मैं समंदर गम न कर अपने भारी बोज का अश्क गर बरसाए तू, खिल जा एक बाग तेरा महबूब से मैंने पूछा पर्दे में कब तक रहेगा तू छुपा वक्त वो आया कि छुप सकता नहीं चेहरा तेरा बोला बेपर्दा हूँ मैं पर्दा गर है तो तेरा ही वजह बना है सब पर्दों का वुजूद अपना ही तेरा गर हकीकत में तू है सामने हर जगा मौजूद तू फिर यहां वहां के माइने क्या बहतर है मेरी फानी हस्ती को खुद में ले मिला कहते हैं आइनाए चिष्टी में जाहिर है मोईन क्या कहूं मैं तू ही बहतर जानता है ऐ खुदा गजल तीन दर्वेशों की सोहबत से ही जिन्दगी के मकसद का पता चलता है और लाफानी जिन्दगी का लुट्व तो खुदा के इश्क में डूबने पर मिलता है आप नसीहत देते हैं कि खुदा को ढूंडने के लिए दर बदर भटकने की जरूरत नहीं इसके लिए जरूरी है अपनी हस्ती को फना करना खुदी को खत्म करना ताकि खुदा का जमाल इसी इंसानी जामे में नजर आ जाए ए दिल तू कभी तो रिंदों की महफिल में आ पाए तू भी सरूर लाफानी जिंदगी की मैं का तू आके डाल दे दोनों जहां को हैरत में है काइनात जो सब दाव पे दे लगा फना हो पहले गर तलब है बका की तुझे फना ना हो जब तक तू मिले ना रहा का पता शेहन शा के हाथों से उड़ा है तू एबाज सिवाए शाही महल के तू किसी और उड़ा न भरना जो इस खाकी वजूद के अंधेरे से गुजरे अपनी पस्ती से जा पहुँचे मुकामे बुलंद पर बुरा के इश्क गया सौ कदम तेरी ही खातिर हर्ज क्या गर एक कदम तू भी बढ़ा तलाशे यार में क्यों दर बदर भटकता है तू देख अपने आपको खुद ही है तू असमा का नजारा यह ना देख कि तू खाकी है और खाक है अंधेरा देख तू ही तो है आइनाए जमाल खुदा का इश्क के बादल जो बरसाए महबबत की बरसात तो हैरत क्या गर खिल जाए गुल खाक में सधा नकाबे हस्ती को तू अपने दर्मिया से हटा तो देख होता है कैसे हुसनो जमाल फिर पैदा गर साने इश्क से अपने जिस्म को साफ करे तो देखे आइनाए जामे नूर मौला का तू फिक्र कर कि तेरी आँख का गुबार हो दूर कि हो जाए जाहिर तुझे नूर खुदा का गर तू चाहे देखना नूर का जलवा मोईन अपने हसीन वजूद से नकाबे हस्ती तो उठा गजल चार खुदा बंदे से कहता है कि अगर तू एक एक करके कदम भी मेरी और बढ़ाएगा तो मेरी बारगाह में पहुंच जाएगा इस रहा पर जो हिम्मत से आगे बढ़ता है उसी को उंचा रुत्बा हासिल होता है वही खुदा से विसाल हासिल करता है जो खुदी को खत्म करता है खुदा का नूर उसी पर जाहिर होता है खुदा का जलवा गाफिल दिल पर नहीं बलकि आगाह दिल पर जाहिर होता है रुत्बा हो उसका उंचा जो चले एक कदम मेरी रहा पर पाए रहा मेरी इश्रत गाह की आखिर खाक उसके कदमों की रखता है आफताब अपने रुख पर गर्द मेरी दरगा की पड़ जाए जिस रुख पर घोड़ा अपनी हिम्मत का दोड़ाए जो नौ फलक पर चूमता है शेहनशा की सेज वो जुक कर राहे इश्क पर चलने वालों का कुछ तो पता बता मुझको शायद मेरा गुमराह दिल आ जाए हक की राह पर परदाए हस्ती गर जला दे तू ला इलाह की आग से तो बेहिजाब नूर इल इल्लाह का उसी दम हो जाए जाहिर ख्वाइश है दिल की की जान दे दे खुदा की याद में पूरी हो आरजू मिले आकबद की रहा का तोशा आखिर कब चमकती है दिले गाफिल पे मेहर यार की की दिले आगा पर ही होता है जाहिर उसका नूर डरता हूं कहीं जल न जाएं बालों पर फरिष्टों के गर्जा पहुँचें शोले मेरी आहों के आसमानों पर नूर उसका ना देख इस फानी बदन में तू ए मोईन की देख आलमे जा में है रोशन जिसमें मेरा जलवाए नूर खौजा साहिब खबरदार करते हैं कि खुदा के दिदार के लिए अपने गरूर को खत्म करना ज़रूरी है क्योंकि यहां अक्ल और चाला की काम नहीं आती इसके लिए खुदा के इश्क की आग में जलना पड़ता है दिवानगी की हद तक पहुचना पड़ता है उठा दे गर्तु दिल से नकाब अपने दावे का तो देखे आइनाए दिल में जमाल मौला का तोड़ दे शीशाए गरूर लानत के पत्थरों से बहादे इश्क की गली में गरूर हस्ती का आठों जन्नत तो एक कोना है मेरे नूरी चमन का मैं आधा जौ भी ना खाऊं हकीर दुनिया के खेत का कसम है खुदा की दो जहान ना देखूं एक नजर जब तक ना देखूं जमाल मौला का दिवाना हूँ उस दरक्त के पत्ते पत्ते का जाहिर किया जिसने मौसा पे राज मौला का जला हूँ इश्क में उसके तो इसमें हैरत क्या सहे न पाया कोह भी नूर उसके जल्वे का जमाले यार नजर आए ना अक्ल की आँख से मौईन मजनू की नजर से देख खुसन लेला का गजल छे खुदा के नूर की तश्वी दुनिया की किसी चीज से नहीं की जा सकती चांद सूरज की रोशनी तो उस नूर के आगे ना के बराबर है खुदा ने अपने नूर से पेगंबर साहिब को नवाजा था जिसकी वजह से उन्होंने रुखानी सफर तै किया यह रब्वी राज कोई धर्मिक किताब भी बयान नहीं कर सकती खुदा साहिब कहते हैं कि अपने जुर्मों और खताओं के बावजूद मैं खुदा से रहमत की उमीद करता हूँ कि वो मुझे अपने से कभी जुदा ना करे तेरे रुख के सामने शर्म से है पानी पानी आफताब तेरे चहरे की चमक से चांद ने डाली है निकाब तेरे कदमों की खाक से पाया है फक्र आफताब ने तभी तो ताने हुए हैं सुनहरी खेमा जनाब नूर चहरे का तेरे चमके गर आसमानों पे मुझ चुपाले शर्म से आफताब पहन कर निकाब सर से पाउं तक नवाजा है नभी को नूरे हक से तुने कि चांद को जैसे करता है रोशन हर दम आफताब फलक के सफेद घोडे पर लगी है शानदार लगाम कि मेराज की रात उसने पहनी थी पाउं में रिकाब राज उंचा वहां का जिबराईल पर भी ना खुला यह राज है खासो खास न कर पाया जाहिर पाक किताब पहुँचा मकामे वसल मिला अल्ला का साथ हुआ विसाल ऐसा जैसे किरनों से कभी होता नहीं चुदा आफताब अल्ला के दिदार के लिए मुहम्मद सी आँख चाहिए जन्नत में तो ऐसे जल्वों का होगा ना कोई शुमार रसूले अल्ला से सिफारिश की मैं रखता हूँ उमीद बावजूद इसके कि मेरे जुर्मों खताओं का नहीं कोई हिसाब खयामत के दिन गुनागारों के वास्ते होगी सजा आग दोजक की भड़क उठेगी देने को अजाब जहन में मेरे कभी उठी नहीं भहिष्ट की ख्वाइश रह्मो करम की उमीद तुछ से है रोजे अजाब जो भी चाहे कर मोहिन के साथ ओ दर्याए रह्मत ना कर बारगाह से अपनी जुदा कभी तु ऐरब गजल साथ इस गजल में ख्वाजा साहिब रुहानी मंडलों से आ रहे इश्क के नगमे को सुनने की ताकीद कर रहे हैं इसको सुनने यार का नूर देखने के लिए और खुदा से नजदी की हासिल करने के लिए मुर्शित की रहनुमाई की जरूरत है दिल की पाकिजगी जरूरी है दिल की गर्द को इश्क से साफ करके ही उस नगमे को सुना जा सकता है जब रूरूपी बुलबुल उस नगमे को सुनती है तो इस फानी जिस्म से हमेशा के लिए आजाध हो जाती है दिल पे मेरे आ रही महबूब की सदा आलमे गैब से पेगाम वसल का ला रही सदा आलमे गैब से पाक चमन की सैर गर हो मन्जूर तुझे तो दिल से देख नजारे आलमे गैब के जो हिज्रे यार में वहदत के समंदर में तेरता है उसी की होती है जाँ आशना आलमे गैब से ए दिल गर चमकता है तू नूरे हुस्न से साफ है कि दो जहां रोशन है आलमे गैब के नूर से हिजाबे खाक से हट कर जमाले यार देख नूर मौला का है आ रहा आलमे गैब से खुदा की बारगा की रहा हमेशा दिखा रहे हैं तुझे मुहमद अर्बी बन के रहनुमा आलमे गैब से रू को तू रूहे कुदस से पाक कर ले भर जाए तू खुश्बू से आ रही जो आलमे गैब से सुन न पाए गर तू गैब से आवाजे हक नभी के लफजों को सुन है सदा ये आलमे गैब से चल कर जमी से पहुँचे हक की बुलंदी पर गर तू जूम उठे फिजा आलमे गैब की कहा यह जिबराईल ने नदीम शाही से कि महम्मत की तारीफ है आलमे गैब की तारीफ देखा महम्मत को तो यकी उनको भी आ गया कुरान भी तारीफ करता है आपकी आलमे गैब से अगर दिल के गर्द को साफ करे महब्बत से देख ले दिल में ही जलवाए खुसन आलमे गैब से हासिल नहीं होगी खुदा से और ज्यादा नजदी की गर करे ना पैर भी पैशवाए आलमे गैब की नगमा इश्क का गूंजता है शाके सिद्रा से उस बुलबुल की तरहा जो चहे चाहती है आलमे गैब में उड़े पिंजरे से रिया होकर मोईन बुलबुले कुदस जब समाए जेहन में ये खुआइश आलमे गैब से गजल आठ इश्क का मकाम इल्म और अकल से उंचा है काइनात की शुरुवात से ही रब और रू के रिष्टे की बुनियाद इश्क पर रखी यह रिष्टा कयामत के बाद भी कायम रहेगा इश्क की रहा पर कदम बढ़ाने के लिए दुआ और रहमत का आसरा चाहिए इश्क में तडपते दिलों को ही खुदा का दिदार नसीब होता है तुनिया की एशो इश्रत से उपर उठकर अपने को फना करते हुए ही यह सफर तै किया जा सकता है भरे हैं मेरे खजाने इल्मो अदब से हैं फिर भी आहें सुभा की और रोना रात का रहे न जाएं होट प्यासे कहीं गुनाहों की वादी में ठाटे मार रहा हर तरफ समंदर उसकी रहमत का नूर अल्ला का हुआ है जाहिर तेरे लिए अलस्तू भी रब्बिकुम का जब तुने इकरार किया तू बंदा मेरा मैं रब तेरा है यही काफी कयामत में कि खत्म हो जाता है वहां माबाप का रिष्टा जाल हजारों बिछा कर तुझको कैद किया रिहा करूं फिर तुझे जाल से है ये काम गजब का ए बंदे आया हूँ मैं तेरी पुकार पर तेरे लिए हजार बार इस उमीद पर कि तू मुझे एक बार तो कह दे या रब रहमत मेरी पे नजर कर ना देख अमल अपने जब जाहिर होता है मुसब्ब तो खत हो जाता है सबब जाहिर करता हूँ सिफत से अपने जमाले जात को मैं पालेगा नजात तू कर उठा लूँ परदा मैं मुझे ढूंड ना पाएगा जन्नत में तू हर्गिस गुनागारों के तडपते दिल में मुझे तलाश करना रहमत मेरी के लूटे हैं मजे जो वक्ते दुआ में तूने गौर कर की एशो इश्रत में है वो लुट्फ कहा मौइन नामो निशां से गुजर यह है राहे इश्क खूब यही कि है गुलाम तू उसके दर के कुट्टे का गजल नो दुनिया खुदा की रहमत का खेल है बंदे के वजूद में खुदा का नूर है इस दुनिया में इनसान के गुनाह ज्यादा है और नेकियां कम फिर भी वह उमीद करता है कि उसकी रहमत से एक दिन विसाल जरूर हासिल होगा खुदा ही इस दुनिया से रिहाई का परवाना लिखता है कयामत के दिन हिसाब किताब और गुनाहों में रियायत उसकी मेहर से ही मुमकिन है तेरे दर्याय करम से ही है नमी आलम में तेरे कदमों की गर्द से ही है हस्ती खाके आदम में इनसान है बैदार और ख्वाब में अब तक है हुस्न उस वुजूद में पैदा हुआ जो अदम से खुर्शीद की तरह ईसा है अर्श पर ताने हुए खेमा इस आर्जू से की साया पड़े उसके अलम से तेह में समंदर की छिपा है दिल का वो मोती छिपे हुए हैं सो समंदर जिसके अंदर में मिले दोजक से रिहाई का परवाना जिसको बन्दा गुलाम है उसका लिखा खत जिसकी कलम से गमें उम्मत पे कर दी फिदा खुशियां जहां की यह जान की इसी गम से हैं खुशियां जहां में देखा की ज्यादा हैं गुना, नेकियां हैं कम, दोनों की निस्बत कम हैं गम फिर भी जहां में जाँ अपनी तडपती है उमीदे वसल में, तेरे ही दम से आती है सांस इस दम में उमीद है, कयामत के दिन होगा ना हिसाब, मोईन उस पे है मुनहस्सिर रियायत मेरे गुनाहों में गजल दस खुदा कहीं बाहर नहीं, इनसान के अंदर है खुदा और बंदे के बीच परदा इनसान की अपनी खुदी है खुदा तक पहुँचने का जरिया इश्क है इसलिए उसका दिदार जिस्म से नहीं, बलकि रूह से ही मुमकिन है तपस्वी और त्यागी जन्नत के सुखों को ही सब कुछ समझ लेते हैं जबकि हक का राज सिर्फ दिल की तक्ती पर ही पढ़ा जा सकता है यह राज किसी पाक किताब में ढूणने से हासिल नहीं होता आखिर में ख्वाजा साहिब कहते हैं कि खुदा के इश्क में डूबा इंसान खामोशी इक्तियार कर लेता है तू ही है कि तेरे सिवा दूसरा हिजाब नहीं सिवा नूर के तेरा कोई निकाब नहीं तू ही है वाकिफ जात से अपनी तेरे खयाल में गैरों का कोई हिसाब नहीं राजे इश्क पढ़ अपने दिल की तक्ती पर कि उस नुक्ते के हल की कोई किताब नहीं गुजर अपने वजूद से गर है तलब खुदा की सिवा तेरे वजूद के तेरा कोई हिजाब नहीं गुजर इस जिल्दे बदन से ताकी तू अपनी रूख को देख तख्तिय रूख के अलावा कोई किताब नहीं बादाए जन्नत के नशे में ही मर गया जाहिद गुमा उसको था कि उसके सिवा और कोई शराब नहीं जब इसमें डूबा है तो मोईन नाम न पूछ सिवा खामोशी के इसका कोई जवाब नहीं गजल ग्यारा इश्क की एहमियत बताते हुए आप कहते हैं कि काइनात खुदा के नूर से रौशन है यह नूर खुदा का इश्क है लेकिन जिनकी हालत चमकादर की तरह है वो उस नूर को देख नहीं पाते खुदा ने इनसान की रचना करते वक्त उसमें अपना नूर अपना इश्क रख दिया इसी लिए आशिक का दिल उसी इश्क की आग में जलता है उसके अश्कों में यार की ही सूरत होती है खुजा साहिब कहते हैं कि इश्क की यह मैं कामिल दरवेशों की सोहबत से मिलती है नूर यह कैसा जिससे काइनात रोशन है नूरे इश्क है ये रूख खुद ही इससे रोशन है हुमा की मिसाल आसमा की बुलंदियों पे पहुँचा है इश्क इसकी परच्छाई से दोनों जहां रोशन है तु है दिल में, तेरी खुश्बू से सराबोर हूँ मैं तेरी खुश्बू से महका ये जहां है शम्स को दिन में न देख सकें चमकादड मगर जर्रे जर्रे में हर तरफ वो रोशन है कजा के दरजी ने चाहा कि सिले खास लिबास जाहिर इस लिबास में तेरे मेरे रिष्टे की डोर है अश्कों से भरी आँखों में तेरे चेहरे की है जलक जैसे बहते पानी में आफताब रोशन है तपते मन ने एक आग लगा दी है दिल में आख की तपिश से तो अब जुबा में भी जलन है राहे खुदा की तलाश में लिये फिरता हूं दौलत यह है आशिकों में इसी दौलत के निशां की चमक है महफिले खास है मै ला वेहदत की मोहिन मस्तानों की इस महफिल में नूरे इश्क रोशन है खुदा का नूर हर जगा मौजूद है पर उस नूर को देखने के लिए अंदर की आँख की जरूरत है खुदा के इश्क के नगाडे को सुनने के लिए कानों से रुई हटाने की जरूरत है खुदा का दिदार करने के लिए खुदी को खत्म करना जरूरी है खुदा का नूर है च्छाया जहां में देख जरा नहीं कोई जगा आलम में बिना नूरे खुदा छुपी रही जो हकीकत जहां की आँखों से जाहिर है मेरी सूरते दिलकश से नूर उसका खुसन ऐसा कि ना हो आख भी महरम जिसकी आफताब की तरह वो मेरे आइनाएं जांपर चमका पूछा ये कि रहेगा खुसन तेरा चुपा कब तक बोले वो खुसन तो है जाहिर नहीं है देखने वाला दीदा खुद ही आहिस्ता से आ ना ढूंड ठीकरियों में यह कशिश जो भी है है खिचाव मिकनातीस सा इश्क का नगाड़ा बचता है दो जहां में मेरा कान से हटा रूई और सुन उसकी सदा तनहाई से हुआ है मोईन महरम जब से हस्ती और नीस्ती अपनी वो खुद खो बैठा गजल 13 इश्क की गहराई में डुबे आशिक की बेसबरी बेकरारी और बेचैनी को बयान किया गया है जिसे चैन और सुकून सिर्फ माशूक के दिदार से ही मिलता है आशिक और माशूक में फासला दिलों की दूरी का है इसलिए दिल को काबू में करना बेहत जरूरी है माशूक हमेशा आशिक के दिल में रहता है लेकिन यह बात वही समझ सकता है जिसने इश्क किया है मस्थ हूँ आज की मैं मेरे दिल के जाम में है इश्क की चाशनी कयामत तक मेरे काम में है प्यास ऐसी नहीं दिल की जो बुझना चाहे जबकि नहरे फिर्दोसे बरी दिल के मेरे जाम में है तन परस्ती के लिए हैं दो जहां की ख्वाइश मगर दिदारे खुदा के वादे का पेगाम इस जाम में है जन्नत में भी ना पाएगा चैन यह बेकरार दिल चैन इस दिल का तेरे दिदार के इनाम में है मेरे दिल की दुआ का हर सास पहुँचता है आसमा पे कि हर फरिष्टा सुने जो मेरे दिल में है आलमे पाक से यह दिल जमी पर आया है जाएगा फिर वहीं पर उल्जा अभी जाल में है ना सोच पहुँचना है अर्ष पे उसे पाने के लिए फासला दिल का वहां तक मेरे एक कदम में है गर बगावत जिस्म करे तो दिल पर होजा सवार देख ये कि दिल तेरा तेरे काबू में है अंधेरा खाके बदन का तेरा बना है परदा वरना रोशनी नूरे खुदा की दिल के हर कोने में है बुलबुले इश्क तो है सारे आलम से आजाद परिंदा हुश्यार है वो उल्जा जो दिल के जाल में है जिसकी हुकूमत और दौलत का सिक्का चलता है वो शेहनशा फरिष्टों का मौजूद तेरे दिल में है नुक्ताए इश्क नहीं होता तक्ती पर बैया एमोईन ये राज तेरे दिल के इल्म में है गजल 14 इस गजल में जुदाई के दर्द का बखुबी बियान किया है हाला कि जुदाई के दर्द की तश्भी आग से की गई है जो सब कुछ जलाकर राख कर देती है लेकिन ख्वाजा साहे फरमाते हैं कि दोजक की आग तो गुनागारों की खाल जलाती है लेकिन जुदाई की आग से तो हड़ियों के मग्स भी जल जाते है यह जुदाई की आग इनसान की हस्ती उसके जिस्मों जां का नामों निशान खत्म कर देती है खुदा और इनसान के दर्मियान पढ़े सब पढ़ दे जुदाई से निकली आग की एक चिंगारी से जल जाते हैं आतिशे इश्क से मेरे जिस्मों जां जल गए आग जब निकली तो तालू और जुबा जल गए दोजक की आग से भी बढ़कर है आग जुदाई की उफ इस आग से जाहिर बातिन सब जल गए आग दोजक की जलाती है खाल गुनेहगारों की मगर हिज्र की आग में मग्ज हडियों के भी जल गए नियामतें दोनों जहां की चाहता था मेरा दिल आग ऐसी भढ़की की यहां वहां सब जल गए दीनों दुनिया चल बसे रहे गया बस इश्के मौला नूरे खुदा की चमक से दोनों जहां जल गए नुकसान में हैं दुनिया वाले नफे में हैं दूसरे जहां वाले इश्क की तपन से सब नफे नुकसान जल गए इश्के यार के सहरा में प्यासा हूं दीदार का प्यास की आतिश ऐसी भढ़की जिस्मों जाह रूह सब जल गए हूं मैं गुमनामी के रास्ते पे हस्ती नहीं बाकी कोई बे नियाजी की बिजली कुछ ऐसी गिरी नामों निशा सब जल गए आईनाए जा में जब दीदार जाना का हुआ नूर से उसके मेरे जिस्मों जाह सब जल गए सेंकडों परदे पड़े थे मेरे और उसके दर्मिया मेरी आह की एक चिंगारी से सब जल गए पहले करता था मोईन तारीफ उसके हुसन की अब तो हुसन से उसके लफ्स ही सारे जल गए जब इश्क की आग भड़कती है तो आशिक की अपनी हस्ती खत्म हो जाती है उसके लिए इस दुनिया की हस्ती भी नेस्तो नाबूत हो जाती है अगर सब्र के लिए वह अश्क बहाता है तो जुदाई का दर्द और भी बढ़ जाता है आग ऐसी भड़की की जिस्मों जां दोनों जल गए अंदरूनी सीना धूप और अंबर की मिसाल जल गए काश कोई महरम दिल पूछे हाल दिल जलों का यह कैसी आग थी की जमी और समंदर जल गए यह ज्वाला का था शोला या फिर गैबी आग थी की हमारी अकलो फिक्र की हुमा के पर जल गए कैसी चिंगारी चुपी थी खाके वुजूद में ऐसी भड़की की सारे खुश को तर जल गए मैंने आँखों से अश्क बहाए की आग बुझ जाए लेकिन अश्क मेरे भरे थे खुण से आग और भड़क उठी चाहता था भरू आ की गमे दिल हो जाए कम मगर जिस्म से जब आग भड़की चांद तारे जल गए राज कुछ ऐसा है कि सरे आम ना कहना मुईन सेंकडो वाइजो मिंबर इस आग में जल गए गजल सोला यह गजल वहदत की एक खुबसूरत मिसाल है आप कहते हैं कि इस काइनात में जो कुछ है खुदा है और वही इस काइनात के जर्रे जर्रे में समाया हुआ है जब रूह के आइने में माशूक का दिदार होता है तो उसका नूर जर्रे जर्रे में दिखाई देने लगता है इस हालत में अंदर बाहर अपने पराए वहदत कसरत के सारे फर्क दूर हो जाते हैं और आशिक तू ही तू की मस्तिमिक हो जाता है जुहूरे आशिक और माशू के गुलबदन है वही तनहाई का साथी साकी और अंजुमन है वही गर तू चश्मे हकीकत से देखे तो जाने कि जाहिर है जो दिल में जांसे प्यारा है वही आइनाए दिल में तब उसके रुक का अक्स पड़ा खुली यह बात कि जिस्म में जानो तन है वही खुदी की पुशाक को गर तू तार-तार कर दे तो साफ नजर आए कि लिबास के अंदर है वही यह जामे इश्क है सिर्फ मनसूर ही मतवाला नहीं आती है सदा सूली से भी बस वही है वही अवैस करनी के पास महम्मद की खुश्बू कौन ले गया करन को मदीना के करीब करने वाला था वही राजे इश्क को जाहिर किया ना सोचा कुछ भी जो दिल में जाका तो अंदर है वो ही वो ही ना कहे कि कसरते दुनिया में वेहदत ही नहीं गर चश्मे दिल से देखे तो हर जगा दिखता है वही गर वेहमों गुमा है मैं और तू का तुझे निकल इस खाम ख्याली से मैं और तू सब है वही बांसुरी रखता है लबों पर वो जब बजाने को तो आशिकों की नजर में लब और बांसुरी है वही कहां है फर्क साकी की शराब और जाम में मोईन लब नहिला रूहे अंजुमन है वही गजल सत्रा इस गजल में भी वेहदत के खयाल को बयान करते हुए आप कहते हैं कि खुदा जर्रे जर्रे में समाया हुआ है इसलिए द्वैत या कसरत सिरफ नजर का धोका है वही आशकों के दिल में बैट कर उनसे इश्क करता है वही खुद को जाहिर करता है वही खुद को छुपा लेता है या अल्ला दिल के आइने में ज्छलकता है नूर जिसका वो कौन है खुद जाहिर है तो फिर परदे के अंदर कौन है खाली जब उससे नहीं एक जर्रा भी काइनात का फिर दो आलम में सिवाए उसके जल्वा नुमा कौन है एक है आफताब मगर मुक्तलिफ जर्रों में है हर एक सूरत में रोशन नूर है जिसका वो आखिर कौन है गर तू जिसमें खाकी में जाहिर है अपने जल्वे से फिर मेरी जां में छुप कर जो बैठा है वो कौन है मैफिले जा में गूंजती है हर दम तेरी सदा फिर आशिकों के दिल में जिसका नूर है वो कौन है खुद ही अपने नूर से अपने को उसने ढख लिया नाज उठाए आशिकों के नाम पर जो वो फिर कौन है दर्मिया लाओगे कब तक मैं और तू को ए मौईन जब मैं और तू है वही फिर दूसरा अब कौन है खुदा के नाम का जिक्र ही जिन्दगी की बुनियाद है जब तक दिल में खुदा के नाम की आर्जु नहीं होती ना तो रूँ उसकी याद में तडपती है ना ही वो दिल में जाहिर होता है दिल की पाकिसगी और लब पर उसके नाम का जिक्र खुदा के विसाल का जरिया है अपनी खुदी को खत्म करके बंदा खुदा में समा सकता है नाम उसका लब पे है तो वक्ते आखिर सवर गया दूद बन कर वो मेरी रग रग में बस गया याद उसकी जां में जजब हुई बन गई शौके दीदार याद उसकी आकबत से ही है मेरी जां में चुपी कहती है दुनिया आखिर जुनू उसका रंग लाएगा यह यकी मुझको न था लेकिन जाहिर आखिर हुआ मुद्दतों से थी दिल में हसरत उस शर्बती लब की आरजू दिल की बन गई उमीदे आशिका वो छुपा था अंदर परदाए पाकिजगी में रुख से नकाब उठा कर हो गया रुसवाए जहां रिष्टाए जहां को किया हिज्र की कैंची ने जुदा वसल की उमीद का पैबंद आखिर लग गया बे निशा जब लोग होते हैं तो पाते हैं निशा उस बे निशा में मिलकर बे निशा मोईन हो गया गजल उनिस इश्क की रहा खौफनाक है जिसे मुर्षिद की रहनुमाई में ही तै किया जा सकता है इस रहा में जुदाई का दर्द और तनहाई हमसफर होते हैं यार का दिदार ना भी हो तो भी उसकी याद का दामन थामे रखना जरूरी है राहे इश्क में तेरा दर्द ही काफी है सुभा की आह और दिल की तनहाई काफी है राहा खौफनाक है अंधेरी भी साथ दुश्मन है छिपा कि नूर रहबर है यह भरोसा ही काफी है गर मौला के दर का रस्ता न बताएं दर के लोग तो दूर से ही सजदा उस दर का काफी है खुसन साकी ने दिखाया ना हो बेपरदा अगर जामे दिल में उसका अक्स ही काफी है तेरे दीदार का खुले न दर जब तक दिल में यार का दामन थामे रखना ही काफी है अक्ल की आख को तू इश्क के जंडे तले ले आ फौज हो चाहे लाखों की एक बादशा ही काफी है खुरशीद की तरह देख ना तू हर जर्रे को दिल के मुसाफिर को सिर्फ उसकी नजर काफी है तू खौईश मंध है नेकी का जन्नत है तेरे ही लिए फुरकत की आग है दिल में तो एक चिंगारी ही काफी है नेक ले जाते हैं दुआ अपनी अपनी दोस्त के पास ए मुईन रह बरी के लिए एक आख ही काफी है गजल 20 इश्क का दर्द दिल की जुबान से बियान नहीं हो सकता दरसल इश्क की शराब का रिष्टा रू से है रू को फानी देह से निकाल कर रूहानी मंडलों की उडान भरने के लिए मन को काबू करना जरूरी है इश्क में किसी को छोटा बड़ा या किसी की सिफत या एब नहीं देखने चाहिए तेरे इश्क में जखमी हुआ है दिल ऐसा कि दिल की जुबा से हो ना बैयां गम ऐसा खजाने आलमे गैब के सब हो उस पे निसार गर खोल दे साकी दर उस मैं खाने का अजल के रोज सुभा क्या फरमाया था साकी ने तलचट की मैं में है उजाला तेरी सुभा का वो घूट क्या जो जिसमें खाकी पे न चमक पाए यह रूह की शराब है लगाव है जिसके साथ दिल का शेह सवार बन गर तु चाहे भरना अर्शों की उडान तो खीच दिल की लगाम करके करतब यह दिखा मेरे यार के चहरे का जमाल है रोशन बिना नुमाईश के है जाहिर नूर उसके रुक का इश्क में मरना है तो एब ना देख चीटी में भी मोईन सुलेमान को भी तो चीटी ने था नजराना दिया गजल 22 खुदा का नूर जर्रे जर्रे में समाया हुआ है उसका नूर चांद सूरज में ही नहीं बलकि नबियों में भी रोशन है इनसान नेकियां भी उसी की मेहर से करता है और हक की रहा का राज भी उसकी रहमत से मिलता है जो खुदा की रजा में नहीं रहता वो शैतान के हाथ पड़ जाता है ख्वाजा साहिब कहते हैं कि मैं पापी गुनाइगार हूँ मुझ में इतनी ताकत नहीं कि यार का दिदार कर सकूँ पर मैं उसके रह्म औ करम पर उमीद लगाए बैठा हूँ कि अपनी आँख से उसके खुस्न का दिदार करू नूर तेरा कुल काइनात में जाहिर हुआ नूर से तेरे जमी आसमा पैदा हुआ यह ना कहे कि सिर्फ चांद सूरज में है तेरा नूर नूर से तेरे सभी नबियों को फाइदा हुआ नेकियां भी हर किसी की तेरी बक्षिस से हैं कुझी मिली है तेरे दर्बान को वक्ते दुआ कैद में शैतान की वो हो गया यकसर कैद हुक्म को तेरे नजर अंदाज जिसने भी किया दोड़ती है जिसम में हिरन की तरह जान ये खुश्बू से तेरी जुल्फ की सराबोर ये दिल हो गया तू समंदर रहमत का हूँ पापी गुनाइगार में बक्ष दे खताएं मेरी ओ गुनाइगारों के रहनुमा दिदारे यार हर आख को बरदाश्ट कहां उसकी बक्षी नजर से ही कर पाए कोई दिदार उसका एश परस्टों को क्या अंदाजा रंजो गम का दर्द जख में इश्क का दिल में है कसक पैदा करता क्यों करूं गम हर सांस में कि उम्र को करता है ये कम है दिलो जांपे महरो करम हर लमहा तेरा खुआईश है हुसन तेरा देखे आँख से मोईन कब तलक गुफ्त गूसे दिल खुश करे ये बंदा तेरा गजल 23 खुदा की रह्मत से ही सारी काइनात कायम है सारे वजूद का मरकज खुदा है हर जिसमों जा में वही जाहिर है वही छुपा है वही जल्वा है वही जल्वा नुमा है उसी से शुरुवात है वही आखरी हद है खुजा साहिब दुआ करते हैं कि खुदा अपनी रह्मत सदा बनाए रखे ए काइनात के बादशा ए मालिक दो जहां के कायम है सारा आलम तेरे ही तुफैल से तुखुद ही है मरकज सारे वुजूद का कायम है जहां तेरे ही नूरो मेहर से हर जिस्मों जा में अवल भी तु आखिर भी तु जाहिर भी बातिन भी है सारे जहां में तु ही तु है इप्तिदा कहां से वो रास्ता ना पूछ है इंतिहां जहां जाना वही है लौट के अवल लिखा है नाम मुहम्मद का अर्श पर पैरो कार उनके नेक अन्जाम उनका खुश्नुमा गर तेरे हुक्म की करें फरिष्टे हुक्म उदूली वे भी शेतान की तरह मरदूद हो जाएं अगर दिल तेरा जमšीद का पैमाना हो जाएं जाहर ये राज हो कि तू ही जलवा है तू ही जलवा नुमा जहां का गुबार इश्क ने दूर किया हो गया रोशन जहां सारा तेरे ही नूर से जाहिर हुआ तेरी ही हस्ती से हर वुजूद जो था, जो है, जो होगा, छुपा और जाहिर जहां में मोईन भीजता है दुरूद हर दम तुझ पे या खुदा हो महर्बां सदा तू मुझ पे गजल पच्चस इस गजल के पहले हिस्से में बंदा खुदा से दुआ करता है कि अगर तू देया मेहर करके अपना दिदार बख्ष दे तो उसकी बेबसी की हालत बदल जाएगी दूसरे हिस्से में बंदे को समझाया गया कि खुदा के दिदार के लिए बाहरी आँख की नहीं दिल की आँख की जरूरत होती है दुनिया की हवस और अपनी अकल चुतराई से उपर उठकर भरोसे से खुदा से महबबत करनी चाहिए गजल के आखिर में खुदा बंदे से कहता है कि अगर तू खुदी को छोड़कर मेरी और एक कदम भी बढ़ाएगा तो फिर देख क्या होगा मेरा फानी लिबास गर जुदा करे तू तो क्या हो करे जो अपने राज जाहिर मुझ पर तो क्या हो खस्ता दिलों की गली में जान पे है बनाई गर इयादत के तौर पर आजाए तो क्या हो यह सर है दर पे तेरे पर खुलता नहीं दर तेरा याद में उसकी गुजार दे तू रात तो क्या हो देखना इन फानी आँखों से खुसने रब ऐ दिल तू चश्मे दिल से देख एक नजर तो क्या हो गर करे महबबत भरोसे से तू जुदा हवस को करे खुद से तो देख क्या हो तक यू दर बदर गर तहल का भी मचा दे दुनिया में तू तो क्या हो कहा मोईन ने ढूंडा उसे बहुत तो वो बोला गर बढ़ाए एक कदम तू खुदी को छोड़ कर देख फिर क्या हो गजल 28 इस गजल में इश्क के जुनून का जिक्र किया है काइनात बनाते समय खुदा ने रूप को इश्क की डोरी से जोड़ दिया था क्योंकि खुदा ने इस दिल में इश्क की कशिश रखी हुई है आशिकों का दिल इसी लिए तिल मिलाता है जिस तरहां साए में अपनी कोई ताकत नहीं होती वह तभी हिलता है जब बन्दा हिलता है इसी तरहां बन्दे में भी अपनी कोई ताकत नहीं है इस काइनात में जो कुछ हो रहा है खुदा की रह्मत से हो रहा है हर रूप यही चाहती है कि आखरी सांस तक खुदा की याद बनी रहे जुनून है ये कैसा जो सर चड़ कर बूलता है ना जाने सिलसिला इसका शुरू कहां से होता है अजल से इश्क की डोरी उसी ने डाली है इसी लिए आशिकों का दिल तिल मिलाता है कशिश ऐसी है तेरी कि कोहे दिल भी हिल जाएं वरना ये है दिल कोई तिनका नहीं जो हवा से हिलता है हिलता है साया जब बंदा हिलता है समझना तु की ये साया अपने आप ही हिलता है जिदर भी देखूं जूम रही है गुलों की गुलजारे बादे सबा की ताकत से ही ये है नजारा मिलता है नहीं चाहता कि छूट जाए हाथ से दामन तेरा जब तलक इस जिस्म में तार दिल का हिलता है दिल के चमन में ऐ मोईन तू दरक्त इश्क का लगा देख फिर गम की तेज हवाओं से ये किस तरह हिलता है गजल उनत्यस इश्क की ताकत बियान करता हुआ आशिक कहता है कि मेरे इश्क की लपटें आसमान तक पहुँच सकती है इश्क का राज जाहिर हो जाए तो जमी आसमान एक हो जाए मेरे दिल में ही कुरान और हदीस के राज छुपे है खुदा ने यह इश्क की शीरी मेरी रग रग में भरी है उसी ने ला मकां से उतर कर मेरी तनहा रू में बसेरा किया है गर आहा की आतिश से मेरा शोला जो बढ़के तो छुपा हुआ ये शोला आसमा से जा मिले राज जाहिर हो जाए गर तो सारा आलम एक हो जाए दिल डूब जाए उस दर्या में मौजों से जिसकी लहूब है ए दिल तू ही तस्वीर है कुरान की और चिराग हदीस का तू उस जाते हक का आइना है तेरे सामने कैसे कोई दम भरे मुस्कुराएं वो गरतो छिड के नमक जखमी दिलो जाँ पर मेरे खंजर अदा का जब चले तो दिल पे मेरे आकर लगे या खुदा इश्क की शीरी वो ऐसे मेरी रगे जाँ में भरे जैसे तीर लैला के सीधे मजनू के सीने में लगे ला मका से इश्क ने लगाया खेमा मेरे बागे रूह में मिली है उसे तनहाई तो अपना तक्त क्यों बाहर करे गरीब को मिले गर मोती सबकी नजर से चुपाए मोईन मिस्की को गर मिले लाल वो लाल भी औरों को दे आशिक के दिल में माशूक के सिवा किसी और के लिए कोई जगा नहीं होती माशूक भी इस जहान में कहीं और नहीं बलकि आशिक के दिल में रहता है लेकिन शर्त है कि दोनों के बीच बाल जितनी भी दूरी ना होनी चाहिए इस मकाम तक पहुँचने के लिए आशिक के लिए अपनी खुदी को खत्म करना जरूरी है इश्क की बढ़ाई करते हुए ख्वाजा साहिब कहते हैं कि इश्क का राज किताबों में नहीं बलकि दिल की तक्ति पर लिखा जाता है वैसे तो इश्क की दिवानगी को चुपाना असान नहीं पर इसे चुपाए रखना ही बहतर है जो इश्क का राज खोलता है उसे मनसूर की तरह सूली पर चड़ने के लिए तयार रहना चाहिए दिल में हमारे सिवाए रब के कोई ख्याल न समाए जैसे बाश्या की तनहाई में कोई और न जा पाए दिल के महल में छिपा है बाश्या वो ऐसा गर दिल के बाहर खेमा ताने तो जहां में न समाए हर दिल के तक्त पर वो लगाता नहीं है डेरा हिंडोला उस शेहनशा का हर एक नजारे में न समाए जिस्म हो जाए गर बाल तो भी रहे आशिक से परदा आशिक और माशूक के दर्मिया दूरी बाल की भी न रह पाए गैबी फरिष्टे ने मुर्गे जां के कानों में कहा खामोशी से गर इश्क है तो बुलंदियों पर बेपरों के आशिक पहुँच जाए अपनी जात की नफी अपने सिफात के इस बात से बहतर है वो ताज तेरे किस काम का गर सर ही न उसमें समाए कयामत के रोज एक लमहे में होता है हिसाब सेंकडों अकल मंदों का मगर हिसाब आशिकों के एक लमहे का हजार कयामतें भी ना कर पाएं दिल की तक्ति पढ़ ले गर तु पाना चाहे राज इश्के मौला का की राज इश्क का एक लफ़ भी हजार पन्ने ना बया कर पाएं जाहिर किया मनसूर ने बहर इश्क के एक कत्रे का राज आशिकों के हौसले के प्याले में इससे कम ना समाए कैसे छुपाउं पीएं हैं जो इश्क की मै के जाम लाती है जोश जब शराब इश्क तो समन्दर में ना समाए लाना चाहे गर जुबां पर राजे इश्क को तू एमोईन सूली है मकाम उसका बया मिंबर पर तू करना पाए